Dear students of class 8, Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Today I am going to teach you a lesson from your English, Rustum and Suhrab. Rustum and Suhrab is a tragic story from Persian. Rustum is a Persian hero and one of the favorites of King Aikush. Suhrab is the son of Rustum and Tamina. Rustum and Suhrab never met in their lifetime until on the battlefield. As no one dares to fight Rustum, Suhrab is sent to fight with a legendary Rustum hero. Though Suhrab knows that he is Rustum's son, tragically Rustum doesn't know this fact, who stabs Suhrab to death. जो ये कहानी है ये रुस्तम और सौरभ के बारे में है. रुस्तम पर्शियन यानी आज के ईरान का, जिसे आज हम ईरान कहते हैं, वहां का जो बादशाह था कायकूस, उसका वो चहीता था. सौरभ रुस्तम का बेटा था, रुस्तम और तमीन का बेटा था. रुस्तम और सौरभ एक दूसरे के साथ जिंदगी में कभी नहीं मिले थे, तो आखिरकार वो एक दिन जंग के मैदान में मिलते हैं. क्योंकि रुस्तम एक बहादुर सिपाही था, पहलवान था, किसी की हिम्मत नहीं थी कि वो रुस्तम के साथ लड़ सके, तो सौरभ को रुस्तम के साथ लड़ने के लिए भेजा जा रहा है. जो कि सौरभ जानता था कि वो रुस्तम का बेटा है, लेकिन रुस्तम को ये मालूम नहीं था कि सौरभ रुस्तम का बेटा है. तो आज हम ये लेसन पढ़ेंगे. Long ago there lived a Persian, now Iran, a great soldier called Rustum. Long ago, in old days, in Persian, in Iran, there was a great soldier called Rustum. बहुत जमाने पहले ईरान में एक सिपाहसालार रहता था जिसे रुस्तम कहते थे. He was so brave and fearless and had so often saved his country from fire and invasion that he was called the shield of Persia. Rustum was very brave and fearless. Whenever any enemy tried to invade Persia, Rustum was sent to defend the country. So Rustum was called the shield of Persia. Rustum itna bahadur tha, nidar tha, ki jab bhi koi दुश्मन बाहर से मुल्क पे हमला करने के लिए आता था तो रुस्तम को लड़ने के लिए भेजा जा रहा था. तो रुस्तम को शील्ड ऑफ पर्शिया कहते थे. तो शील्ड जो कहते हैं, ए पर्सन आर थिंग प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन, जिसे हम उर्दू में डाल कहते हैं, यानी कोई चीज या कोई इंसान जो हिफाजत फराम करे, तो इसको हम शील्ड कहते हैं.
The enemies who tried to invade the country fled in fear when they heard his war cry, Rustum. Dushman jo mulk pe hamla karna chahte the, jab wo Rustum ka naam sunte the, ya Rustum ki war cry jab wo sunte the, Rustum, to wo dar ke mare bhagte the. Filled, word filled se nikla hai, filled se nikla hai, filled ka matlab hai bhagna. Persia is safe as long as Rustum leads our soldiers, said Kaipur, the king of Persia. The king of Persia said, as long as Rustum is here, Persia is safe. No enemy dare threaten us. No enemy have the courage to do something against us or invade. So, Basha, jo tha Persia ka, jiska naam Kaikous tha, wo kehta tha ki Persia tab tak safe hai, mahfooz hai, jab tak Rustum hamare fauj ki qayadat karta hai. तो किसी दुश्मन में ताकत नहीं कि वो हमें डराए. If any does, he shall suffer a crushing defeat. If any does, if any enemy invade, he shall suffer a crushing defeat. अगर कोई दुश्मन हम पे हमला करना चाहेगा, तो इसको करारा शिकस्त दिया जाएगा. Unless Rustum is killed, our armies can never hope to see victory, the enemies of Persia used to say. The enemies of Persia often say that unless Rustum is killed, their armies can never hope to see victory. जो पर्शिया के जो दुश्मन थे वो कहते थे कि जब तक रुस्तम न मारा जाए तब तक हमें यह उम्मीद नहीं कि हम कभी कामयाब होंगे. वंस इन द कोर्स ऑफ हिज ट्रैवल्स रुस्तम मेट ए तातर प्रिंस कॉल्ड तमीना. दे फेल इन लव विद ईच अदर एंड मैरिड. One day, during his travels, Rustum met a Tatar princess called Tamina. They fell in love with each other and married. Ek din, Rustum, jo safar pe ja raha tha, ek Tatar shahzadi se mila. तो वो एक दोस्त के साथ मोहब्बत करने लगे और उनकी शादी हो गई. However, Rustum was not able to live with his wife for a long time. But Rustum was not able to stay with his wife for a long time. The king of Persia soon sent for him because he did not feel safe unless Rustum was in his kingdom. The king of Persia called Rustum because he didn't feel safe unless Rustum was in his kingdom. क्योंकि जो इनकी शादी हुई तो जो पर्शिया का बादशाह था, जो ईरान का बादशाह था, उसने रुस्तम को बुलाया क्योंकि वो समझता था कि जब तक न रुस्तम उसकी सल्तनत में मौजूद होगा तब तक वो
Mehfooz knew her. So Rustum had to go away from his wife, who was then in the family way. तो इस तरह रुस्तम को अपने बीवी से जुदा होना पड़ा. It was with great sorrow that he parted for her from her, because it might be many years before he saw her again. It was a sorrow, great sorrow, that he parted from her. रुस्तम के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था, क्योंकि उसे अपनी बीवी से जुदा होना था. तो इसको सालों बाद दोबारा इसे मिलना था. एट द पार्टनिंग ही गेव हर ए प्रीशियस स्टोन एंड सेड, व्हेन यू बिकम ए मदर टाई दिस स्टोन ऑन द चाइल्ड आर्म एंड कीप आवर मैरिज ए सीक्रेट. एट द पार्टनिंग जब वो बीवी से जुदा हो रहा था, ही गेव ए प्रीशियस स्टोन, इसने एक कैमती पत्थर दिया बीवी को एंड सेड, और कहा व्हेन यू बिकम ए मदर, जब आप मां बनोगी, जब आपको बच्चा होगा, टाइट स्टोन ऑन द चाइल्ड आर्म, इस कैमती पत्थर को बच्चे के बाजू पे बांधना, एंड कीप आवर मैरिज सीक्रेट एंड डू नॉट डिस्क्लोज आवर मैरिज, और हमारा जो ये हमारी जो ये शादी है इसको राज रहने दो, इसको इसको किसी के सामने इजहार मत करना. तो बच्चों इंशाल्लाह दूसरे वीडियो में हम इसे आगे पढ़ेंगे. तो आज के लिए इतना ही. तो आप इसमें कुछ वर्ड जो आए हैं, ट्रेजिक, ट्रेजिक कहते हैं डेडली और ग्रिम, अलमनाक, लेजेंडरी, लेजेंडरी कहते हैं वेरी वेल नोन, पूरा अफसाना, यानी वो कहानी जिसे हम दास्तान कहते हैं, जो हम सदियों से कोई कहानी सुनते हैं, इसको हम लेजेंड कहते हैं. तो लेजेंडरी एडजेक्टिव है, लेजेंडरी स्टोरी, इट इज ए लेजेंडरी स्टोरी. डेयर, डेयर कहते हैं हिम्मत, जरूरत करने को या हिम्मत करने को. डेयर टू हैव द कॉरेज टू डू समथिंग, ट्रेजिकली, ट्रेजिक और ट्रेजिकली, ट्रेजिडी, तो ट्रेजिकली कहते हैं इन ए ट्रेजिक मैनर, अलमनाक अंदाज में. शील्ड, शील्ड ए पर्सन आर थिंग प्रोटेक्टिंग, प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन, शील्ड कहते हैं हम इस चीज को या इस इंसान को जो किसी की चीज की या किसी मुल्क की हिफाजत करे, जिसे हम उर्दू में डाल कहते हैं. सीक्रेट, सीक्रेट कहते हैं मिस्ट्री को, राज को.